in parallel combination, one battery with potential difference V is connected with three capacitors between the points A and B. यहाँ बैटरी से चार्ज निकला Q, जो ये Q चार्ज यहाँ पर पहुँचता है तो इसके तीन हिस्से हो जाएंगे, one will be Q1, one will be Q2, one will be Q3. ये दोनों प्लेट का पोटेंशियल डिफरेंस V है, ये प्लेट यहाँ कनेक्ट हुई और ये प्लेट यहाँ कनेक्ट हुई, तो इन दोनों के बीच पोटेंशियल डिफरेंस कितना है V. फिर से देखिए, ये प्लेट यहाँ गई और इस तार से यहाँ चली गई वोल्टेज, और ये वाली वोल्टेज ये यहाँ चली गई, तो इसका पोटेंशियल डिफरेंस कितना हुआ V, क्योंकि ये डायरेक्ट इससे जुड़ा है, लेकिन ये दोनों प्लेट भी डायरेक्ट इससे जुड़ी, इसलिए इसका पोटेंशियल डिफरेंस भी कितना है V, और ये दोनों प्लेट भी डायरेक्ट इससे जुड़ी है, इसलिए इसका पोटेंशियल डिफरेंस भी कितना है V. तो अगर इसका पोटेंशियल डिफरेंस V है और इसका कैपेसिटेंस C1 है, तो ये अपने में कितना चार्ज कैरी करेगा? आंसर है, दिस चार्ज Q1 विल बी C into V1. ये फॉर्मूला हम पढ़ चुके हैं. फिर से, ये कितना चार्ज कैरी करेगा? Q2, and this Q2 is equal to C1 multiplied by V. This is C2 multiplied by V. और Q3, C3 multiplied by V. और अब C1, C2, C3 की वैल्यू डिफरेंट है, इसलिए Q1, Q2, Q3 की वैल्यू भी डिफरेंट होगी. तो ये चार्ज डिफरेंट है, पर चार्ज के कंजर्वेशन रूल से अगर इनके पास Q1, Q2, Q3 चार्ज है और तीनों इस रास्ते से आए हैं, इसमें कोई भी इंड्यूस्ड चार्ज नहीं है, इसलिए ये तीनों का सोर्स कौन है? तीनों का एक ही सोर्स है, बैटरी. और बैटरी ने कितना चार्ज दिया है? Q. दैट गिव्स अस रिलेशन दैट चार्ज गिवन बाय बैटरी इज डिस्ट्रीब्यूटेड where Q1 is equal to C1V, Q2 is equal to C2V, and Q3 is equal to C3V. Calculation हो गई कि अगर हमको C1, C2, C3, if we know the value of all these three and we know the value of V, then we can calculate how much is the charge distributed in it, and the total charge taken out will be equal to Q. इसको हम दोनों तरफ से यूज कर सकते. कैसे? A question is given to us that C1, C2, C3 is given to us and we have put a battery of V. How much charge has gone out from V? Battery से कितना चार्ज निकला है? तो हम क्या करते हैं? सबका V हमको पता है और सबका C1, C भी हमको पता है. इस तरह से हम क्या कैलकुलेट कर लेते हैं? हर कैपेसिटर के पास कितना चार्ज है और तीनों को क्या करेंगे? ऐड करेंगे. That gives us how much charge has gone from the battery. Because we know the rule, the charge is distributed. All the charge will come from battery only and will be distributed in the capacitors. Okay, then this is about the charge. What about potential? Potential to humne pehle hi kar liya. V remains same across each capacitor. Same as that across battery. This. So, this is rule of V. This is rule of Q. Now, what is rule of C? A और B, ये इसके बीच में ये पूरा सिस्टम लगा हुआ है. अगर इसकी जगह हम एक ही कैपेसिटर लगा देंगे C, तो उसका कैपेसिटेंस क्या माना जाएगा? इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस, एंड दैट कैपेसिटर शुड कैरी सेम चार्ज और एनर्जी. उस कैपेसिटर का पोटेंशियल कितना होगा? V. उसका चार्ज कितना होगा? Q.
then what will be its capacitance? That will be equal to Q upon V. Okay, ये Q हमको पता है कितना है, Q1, Q2, Q3. So this is Q1 upon V, Q2 upon V and Q3 upon V. Q1 upon V is C1, C2 and C3. और ये क्या है, CE. So what is the equivalent capacitance between points A and B? It is a simple sum of C1, C2 and C3. ये तीनों का सम ही कॉम्बिनेशन का कैपेसिटेंस होता है. Now, if this is capacitance 2, this is 3, this is 4, then what is the capacitance between A and B? 2 plus 3 plus 4, that is 9. So 9 is the equivalent capacitance, so easy. What is distributed? Charge is distributed. How much is the charge on each capacitor? This. Given quantities. So it is a calculated quantity. Okay. What happens to capacitance in parallel combination? Is it increasing or is it decreasing? It is very obvious from here that CE increase. So remember, CE always increase, capacity increase. If the capacity increase, what will happen to the charge contained? Charge will also increase. Okay. What happens to potential, the pressure of the charge, the tension in the charge? No change. It will remain same. V, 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 V. देखिए ये होता है, सीरीज में क्या हो रहा था, V इंक्रीज, Q नो चेंज. पैरेलल में क्या हुआ, V नो चेंज, Q इंक्रीज. अब मेरी रिक्वायरमेंट ये है कि मुझे कैपेसिटर के सिस्टम से एक बल्ब को लाइट अप करना है और मैं चाहता हूं कि ज्यादा टाइम तक लाइट अप होता रहे, यानी मुझे चार्ज ज्यादा चाहिए. उस बल्ब की वोल्टेज जो मुझे चाहिए वो 12 वोल्ट है और हर कैपेसिटर की पोटेंशियल 12 वोल्ट है, नो प्रॉब्लम. तो तीन कैपेसिटर में चार्ज करवा कर लाया, हर एक के पास चार्ज 10, 10, 10, हर एक की वोल्टेज 12, 12, 12. मुझे भी क्या चाहिए, 12. तो मैं उसे कैसे कंबाइन करूंगा पैरेलल में, तो मुझे वोल्टेज कितनी मिलेगी, 12, और मुझे चार्ज कितना मिलेगा, That is 10 plus 10 plus 10, 30 चार्ज मिलेगा सीरीज में. तो जब मुझे चार्ज ज्यादा चाहिए पर वोल्टेज सेम चलेगी तो पैरेलल कॉम्बिनेशन, और जब वोल्टेज ज्यादा चाहिए चार्ज सेम रहेगा, कम रहेगा क्योंकि कैपेसिटी कम हो जाए, तो वो कौन सा कॉम्बिनेशन होगा, दैट विल बी सीरीज कॉम्बिनेशन. इस तरह से ये दोनों कॉम्बिनेशन का डिफरेंस है और इनके यूज का डिफरेंस है, दैट इज नेसेसरी टू अंडरस्टैंड. नाउ इफ देयर आर n कैपेसिटर्स, n, व्हाट विल बी द इक्विवेलेंट दिस, सो 1c 2c 3c 4c एंड c, सो c इक्विवेलेंट इज इक्वल टू n मल्टीप्लाइड बाय c. ये किसमें होता है, पैरेलल में. सीरीज में हमने क्या देखा था, ये तो सीरीज में कैपेसिटेंस n टाइम्स डिक्रीज हो जाएगा, पैरेलल में कैपेसिटेंस n टाइम इंक्रीज हो जाएगा. ये किसके फीचर है, पैरेलल के, तो सीरीज के क्या थे, सीरीज CE डिक्रीज, V इंक्रीज, क्यू सेम. तो नो चेंज इन वी, नो चेंज इन क्यू, हियर वी विल इंक्रीज, हियर क्यू विल इंक्रीज, सो
according to our requirement, we will choose the combination, whether we need parallel or whether we need series combination. जैसी जरूरत होगी वैसा करेंगे. सो दिस इज ऑल अबाउट सीरीज एंड पैरेलल. देन वी कैन हैव सर्टेन सर्किट्स व्हिच इज कॉम्बिनेशन ऑफ द टू. कॉम्बिनेशन ऑफ द टू किस तरह से हो सकता है? ये एक पॉइंट है ए, ये एक पॉइंट है बी, एंड दिस इज C1, C2 and C3. A to B, the capacitors are connected in which form? Series or parallel? So, the answer is clear. ये दोनों को हमको jump करके जाना पड़ेगा. So, we will declare C1 and C2 are in series. And this series is in parallel to C3. क्योंकि ये एक रास्ता है, ये एक रास्ता है. फिर से सुनिए, C1 and C2 are in series. C3 is parallel to this combination. तो C3 C1 के parallel है क्या? अकेले C1 के parallel नहीं है. C2 के भी parallel नहीं है, क्योंकि ये एक plate तो जुड़ी है, पर दूसरी plate इससे नहीं जुड़ी. तो C3 C2 के parallel नहीं है, C3 C1 के parallel भी नहीं है, पर दोनों के combination को अगर हम ले, ये कॉम्बिनेशन, तो एक तरफ से ये कॉम्बिनेशन इधर है और एक तरफ से कॉम्बिनेशन इधर है, तो ये कॉम्बिनेशन के साथ पैरेलल है. सो ये वाले जो है, दिस इज नोन एज मिक्स्ड कॉम्बिनेशन. सो इन द नेक्स्ट क्लास वी विल स्टडी मिक्स्ड कॉम्बिनेशन. सो व्हाट वी हैव स्टडीड सो फार इज हाउ कैन वी कंबाइन द capacitors. There are two methods, series and parallel. How do we do it geometrically? This you have seen. In series, we have to pass through each capacitor. In parallel, there are parallel ways to reach between two points. Series and parallel is decided compulsorily. It is decided with reference to two points between which the capacitors are combined. अगर वो दो पॉइंट हम चेंज कर देंगे तो हमारा सीरीज पैरेलल बदल सकता है. तो सबसे पहले ध्यान किस पे देना कि आप किस दो पॉइंट के बीच में कंसीडर कर रहे हैं. तब आप देखेंगे कि एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाने में सभी को जंप करना है या पैरेलल रास्ते हैं. राइट, देन वी स्टडीड देम सेपरेटली. व्हेन वी डू द सीरीज कॉम्बिनेशन, देन वोल्टेज इंक्रीज. The charge remains same, no change. Whatever is the charge given by battery, the same will be the charge on each capacitor. When we join them in series, we do not get the total charge. We get charge only equivalent to one capacitor. But the voltage will be high. Now, this capacitance in series decreases always. And for n capacitors, it will be C upon N. Reverse is parallel combination. In parallel combination, voltage will not increase. It will remain same as that of voltage of one capacitor. But if we are joining N capacitors, then the capacitance will increase N times. As a result, we get the charge from capacitors N times. So, पैरेलल में जोड़ने से हमको हर एक का क्यू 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 एन क्यू चार्ज मिलता है. सीरीज में सिर्फ वन क्यू मिलेगा. सीरीज में वोल्टेज एन वी मिलेगी, पर पैरेलल में वोल्टेज सिर्फ वी मिलेगी. एनर्जी बराबर मिलेगी दोनों से, इक्वल एनर्जी. ओके, दैट वी विल सी इन द एनर्जी टॉपिक नेक्स्ट. ओके, देन इन द पैरेलल कॉम्बिनेशन इफ देयर आर एन कैपेसिटर्स, the equivalent capacitance is N into C. So we have seen today series and parallel combination. In the next class we will see mixed combination, and we will do numerical on mixed combination.